अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। आज हम बनाने जा रहे हैं बहुत ही मज़ेदार से चिकन ब्रेड रोल, जिसके लिए मुझे यहाँ पे चाहिए 2 कप बॉयल चिकन। और मैं यहाँ पे मसाला जार में लूँगी ब्लैक पेपर 1 टीस्पून, गरम मसाला 1 टीस्पून, रेड चिली पाउडर 1 टीस्पून, क्रश्ड रेड चिलीज़ 1 टेबलस्पून, और जो नमक है आप हस्बे ज़रूरत भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पे ले रही हूँ 1 टीस्पून। एग मुझे यहाँ पे चाहिए 2, गार्लिक पेस्ट मैं यहाँ पे लूँगी 1 टीस्पून, सोया सॉस 1 टेबलस्पून, चिली सॉस 1 टेबलस्पून, और ऑयल मैं यहाँ पे लूँगी 2 टेबलस्पून। और यहाँ पे मैं लूँगी ब्रेड के 10 पीसेस। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट स्टेप की तरफ। तो यहाँ पे एक पैन के अंदर आप ऑयल डाल लें, और डाल लें जब ऑयल गर्म हो जाएगा अच्छी तरह से, तो आपने इसके अंदर डाल देना है लहसन। ठीक है, लहसन जो है इस तरह से आपने इसका पेस्ट ही यूज़ करना है। इसे अच्छी तरह से जो है वो आपने 5 मिनट्स के लिए सोते कर लेना है। जब लहसन सोते हो जाएगा, इसके अंदर आपने डाल लेना है बॉयल चिकन। इस तरह से रेशे करके ही इस्तेमाल कीजिएगा। इस तरह से मैं यहाँ पे भून लूँगी सिर्फ 2 मिनट के लिए। ठीक है, 2 मिनट के लिए सिर्फ आपने इसे भूनना है। चलते हैं जी अब नेक्स्ट स्टेप की तरफ। तो नेक्स्ट स्टेप में मैं इसके अंदर डाल दूँगी सारे इस तरह से मसाला जात डाल के आपने इस तरह से अच्छे से है वो मिक्स आपने यहाँ पे कर लेना है। ठीक है, अच्छे से जब ये मिक्स हो जाएगा तो आपने इसके अंदर डाल देना है सोया सॉस और रेड चिली सॉस। ठीक है, डाल के आपने अच्छे से मिक्स करना है, और आंच बिल्कुल नीचे से बंद कर देनी है। ठीक है, बंद करके आपने इसे रख देना है ठंडा होने के लिए। जब ये अच्छे से ठंडा हो जाएगा फिर हम इसे इस्तेमाल करेंगे। चलते हैं जी नेक्स्ट स्टेप की तरफ। तो यहाँ पर आपने लेना है ब्रेड का एक स्लाइस लेके आपने साइड से जो सारे कॉर्नर्स हैं वो इस तरह से उतार लेने हैं। इन कॉर्नर्स को आपने वेस्ट नहीं करना। इसके साथ मैं आपको बताऊँगी कि आप किस तरह से बनाएंगे ब्रेड क्रम्स। ठीक है, ये सेंटर वाला पीस जो है वो मैं यूज़ करूँगी रोल बनाने के लिए, और जो साइड्स वाले होंगे इसके ब्रेड क्रम्स बना लेंगे। सिंपली ये देखें मैंने सारे जो हैं वो साइड सेपरेट कर ली हैं, और अंदर से जो है वो एक साइड सेपरेट किया है। ठीक है, तो अब चलते हैं जी नेक्स्ट स्टेप की तरफ। तो यहाँ पे जो मैं अच्छी तरह से जो है वो जूसर ग्राइंडर के जग में जो है वो साइड के जो कॉर्नर्स हैं उन्हें मैं यहाँ पे ग्राइंड कर रही हूँ अच्छी तरह से। जब वो बिल्कुल छोटे छोटे से ग्राइंड हो जाएंगे, तकरीबन 5 मिनट्स के लिए इसे ग्राइंड कीजिएगा। तो इसे रखेंगे अब मैं एक पैन के अंदर डाल के रख दूँगी चूल्हे पर। ठीक है, ये देखें मैंने चूल्हे पर डाल के रख दिया। इसे 5 मिनट्स के लिए मैं अच्छे से भूनूंगी, ताकि इसका जो है वो कलर थोड़ा सा चेंज हो जाए। थोड़ा कलर सिर्फ चेंज करना है, और इसे ठंडा होने के लिए आपने रख देना है जी। तो यहाँ पे बनाते हैं अब रोल। सबसे पहले एक बेलन लेना है आपने। इसी तरह से जो चिकन इसके होंगे ब्रेड के स्लाइसिस, उसे आपने इस तरह से बेल लेना है। अच्छे से आपने बेल लेना है इसे ऊपर से, ताकि जो है ये इसकी फ्लफीनेस बिल्कुल ख़त्म हो जाए यहाँ पे। तो यहाँ पे मैं चिकन लूँगी, इसके जो है वो इसके अंदर इस तरह से फिल कर दूँगी। सेंटर में रख के आपने इस तरह से इसे प्रेस करना है, और बाद में इस तरह से रोल कर देना है। रोल करने के बाद आपने जो एग मैंने 2 बताए थे, आपने उन्हें अच्छी तरह से निकाल लेना है, और इस तरह से इसके ऊपर लगाते जाना है। ठीक है, और सारे जो कॉर्नर्स होंगे उसके अंदर भी आपने इस तरह से लगा के इन्हें प्रेस कर देना है। ठीक है, इस तरह से तो आपके यहाँ पे रोल हो जाएंगे तैयार। इन्हें आपने फ्राई किस तरह से करना है, सबसे पहले आपने इसे करना है एग के अंदर इस तरह से डिप। ठीक है, उसके बाद आपने जो मैंने ब्रेड क्रम्स बनाए थे उसके अंदर आपने इस तरह से डिप कर लेना है, सिंपली इस तरह से। ठीक है, आप खाली जो है वो एग भी यूज़ कर सकते हैं यहाँ पे। ये देखें आपके सारे जो हैं वो यहाँ पे रोल हो चुके हैं, बिल्कुल तैयार। चलते हैं जी इसे फ्राई करने की तरफ। आपने इसे मीडियम आंच रख के ही फ्राई करना है, हाई आंच पे बिल्कुल भी आपने इसे नहीं फ्राई करना। तो यहाँ पे जो है वो मैं डाल दूँगी इसके अंदर, और आपने ऑलमोस्ट जो है वो 2 मिनट्स के लिए इन्हें फ्राई करना है। 2 मिनट से ज़्यादा इसको बिल्कुल भी इसको फ्राई नहीं करना। एक साइड सिर्फ 2 मिनट के लिए इसकी रखनी है इसके अंदर। इस तरह से देखें, ज़्यादा आपने इन्हें ब्राउन बिल्कुल भी नहीं करना। ठीक है, तो आप ये देखें यहाँ पे इसका कलर चेंज हो चुका है, इससे ज़्यादा अपने कलर चेंज नहीं करना। चलें जिसे निकालते हैं और रखते हैं सर्विंग के लिए। यहाँ पे आपके बहुत मज़ेदार से चिकन ब्रेड रोल हो चुके हैं तैयार। मुझे उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई वीडियो को लाइक करें, फ्रेंड्स फैमिली के साथ शेयर करें, चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। थैंक यू सो मच।